एक बार की बात है। एक तोता और एक बिल्ली जंगल में दोस्ती से रहते थे। एक दिन उन्हें एक केले का पेड़ मिला। तोते ने कहा, चलो यहीं घर बनाते हैं। दोनों ने मिलकर पत्तों और टहनियों से प्यारा घर बनाया। तोता ऊपर की डाल पर रहता और बिल्ली नीचे। दोनों मिलकर केले खाते और हंसते। बारिश आती तो दोनों केले के बड़े पत्तों के नीचे छुप जाते। हर सुबह तोता गाता, हमारा घर है केला वाला, मीठा मीठा प्यारा प्यारा। इस तरह दोनों दोस्त हमेशा खुशी से उसी पेड़ पर रहते रहे। बिल्ली रोने लगी, किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।